हे फैंटास्टिक्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? मैं बहुत अच्छी हूँ गाइस। थैंक यू सो मच फॉर 3.9K और शायद जब तक ये वीडियो अपलोड होगा तब तक शायद हमारे 4K हो चुके होंगे। सो ईच एंड एवरी फैंटास्टिक्स, थैंक यू सो मच। और गाइस, जैसे कि आपने आज का वीडियो का टाइटल देखा, आज हम लोग बना रहे हैं हाउ टू मेक बटर स्लाइम विदाउट क्ले। और जिस फैंटास्टिक ने हमें आज ये रेसिपी सजेस्ट की है वो फैंटास्टिक हैं फलक खान। सो थैंक यू सो मच फलक खान फॉर सजेस्टिंग दिस रेसिपी। और ये रेसिपी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी, तो मैंने सोचा मैं ये रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। सो या गाइस, देखते हैं ये रेसिपी काम करती है या नहीं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, इस रेसिपी में फलक खान ने हमें कहा था कि ये एक्चुअली एक DIY क्ले की रेसिपी है और हम उस क्ले को अपनी स्लाइम में मिक्स करके उससे बटर स्लाइम बनाएंगे। सो इस क्ले को घर पे बनाने की रेसिपी दी मोस्ट ईजीएस्ट रेसिपी थी जो कि मैंने देखी। सो आई मेरे को पहले विश्वास नहीं हुआ कि ये लिटरली वर्क करती है या नहीं, इसलिए मैं आज इस रेसिपी को बनाने जा रही हूँ। सो गाइस, देखते हैं ये काम करती है या नहीं। सो उन्होंने कहा था कि हम लोग कोई भी क्रीम यूज़ कर सकते हैं। तो आई थिंक जो क्रीम इंडिया के हर घर में अवेलेबल होगी वो है ये क्रीम। एक्चुअली में मैं ये क्रीम यूज़ तो नहीं करती हूँ, बट मैंने इस वीडियो के लिए ख़रीदी बिकॉज ऑलमोस्ट एवरी होम इन इंडिया हैज़ दिस क्रीम। आई एम श्योर आपके घर में भी होगी। और जैसे कि फलक खान ने सजेस्ट किया, आप कोई भी क्रीम यूज़ कर सकते हैं। मैं बस ये क्रीम ले रही हूँ ताकि सारे मोस्टली इंडियंस के घर पे ये होता है। सो या और अगर आप चाहें तो कोई बॉडी लोशन भी यूज़ कर सकते हैं। आई एम श्योर इट विल वर्क। सो या और जो हम पाउडर यूज़ करने वाले हैं वो है पॉन्ड्स। आई एम प्रिटी श्योर ये भी सबके घर पे होगा, लेकिन कोई लिटरली यूज़ नहीं करता, प्रॉबेबली, आई डोंट नो। सो गाइज, अब देखते हैं हमारा क्ले इन दोनों से बनता है या नहीं। सो या लेट्स सी। सो गाइज, अब हम लोग इसमें हमारा क्रीम ऐड कर लेते हैं जो कि है फेयर एंड लवली। सो पहले इतनी क्रीम हम लोग लेते हैं। सो या अब हम लोग इसमें हमारा पाउडर ऐड करेंगे। सो गाइज, अब हम लोग इसमें पाउडर ऐड कर लेते हैं हमारा। ओह माय गॉड, सो गाइज आई थिंक इतना काफ़ी होगा। सो लेट्स मिक्स दिस। सो गाइज, अब हम लोग इसको मिक्स कर लेते हैं। आई थिंक हमें थोड़ी और क्रीम की ज़रूरत पड़ेगी, पर ये हाँ थोड़ा बहुत क्ले की तरह तो दिख रहा है। अब देखते हैं ये फॉर्म होता है या नहीं। शायद थोड़ी और क्रीम ऐड करने से कुछ हो। सो लेट्स ऐड अ लिटिल मोर क्रीम। गाइस, आफ्टर मिक्सिंग दिस फॉर अ लॉट ऑफ टाइम, हमने फाइनली इसको एक क्ले के जैसे फॉर्म कर लिया है। ये ऑब्वियसली मार्केट में मिलने वाला क्ले नहीं, ऑब्वियसली हमने इसको घर पे बनाया है। सो इट इज़ लुकिंग लाइक अ क्ले। तो अब हम लोग इसको टेस्ट करते हैं और देखते हैं ये स्लाइम के अंदर कैसे काम करता है एंड ये एक स्लाइम को बटर स्लाइम बना सकता है या नहीं। एंड प्लीज़ गाइस, इग्नोर द बैकग्राउंड साउंड्स बिकॉज पूरे एरिया में कंस्ट्रक्शन चल रहा है मेरे। आई डोंट नो व्हाट टू डू, सो प्लीज़ गाइस बेयर विथ मी। सो फैंटास्टिक्स, ये एक नॉर्मल वाइट ग्लू स्लाइम है। इसमें ग्लू है एंड लोशन एंड बोरॉक्स एक्टिवेटर। सो दिस इज़ अ नॉर्मल ग्लू स्लाइम। ये एक नॉर्मल ग्लू स्लाइम है जो मैंने 3 दिन पहले बनाई थी प्रॉबेबली। सो
और मैंने इसको थोड़ा स्टिकी रखा। हम लोग कैसे भी इसमें क्ले ऐड करने वाले हैं, तो अब देखते हैं कि ये काम करती है या नहीं इन दिस वाइट ग्लू स्लाइम। तो या अब हम लोग इसमें हमारा क्ले ऐड करना स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, अब हमारे स्लाइम में हम लोग थोड़ा थोड़ा क्ले ऐड करना स्टार्ट करेंगे। सो लेट्स ऐड एंड सी व्हाट हैपेंस। ये उतना अच्छे से तो मिक्स नहीं हो रहा, बट ऑब्वियसली क्ले भी ऐसे ही मिक्स होता है स्लाइम के अंदर। एंड हाँ, अब ये मिक्स होना स्टार्ट हो रहा है। गाइस, आप अपने स्लाइम को ऐसे ही मिक्स करते रहिए, क्योंकि ऐसे स्लाइम में क्ले बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। एंड स्वर्ल्स भी, जो स्लाइम स्वर्ल्स हम लोग बनाते हैं, वो भी बहुत अच्छे से बनेंगे इससे। सो कीप मिक्सिंग। ये काफ़ी स्ट्रेची हो गया है। वाओ, लेट्स ऐड मोर। सो गाइज, अब हम इसमें थोड़ा और ऐड करते हैं। और पता नहीं आपने नोटिस किया या नहीं, ये स्लाइम और ज़्यादा मैट होता जा रहा है। सो आई थिंक ये पाउडर की वजह से हो रहा है, क्योंकि पाउडर्स स्लाइम्स को मैट कर देते हैं। सो लेट्स ऐड एंड मिक्स। वाओ, इट्स सुपर स्ट्रेची, पहले से भी ज़्यादा। और गाइस, इफ़ यू आर वंडरिंग कि बैकग्राउंड में इतने बच्चों के वॉइसेस क्यों आ रहे हैं, सो मेरे घर के नीचे ही एक स्कूल है। सो या अभी उनकी छुट्टी हो रही है, दैट्स वाई। एंड लेट्स ऐड मोर। आप जैसे देख सकते हैं, हमने ऑलमोस्ट हमारा सारा क्ले इसमें ऐड कर दिया है और हमारी स्लाइम प्रिटी स्ट्रेची हो चुकी है। एंड इस वीडियो के लास्ट में काफ़ी ऑनरेबल मेंशंस होंगे, जो जिन की स्लाइम मैं नेक्स्ट वीक ट्राई करने वाली हूँ। सो स्टे ट्यून एंड सारे ऑनरेबल मेंशंस देख लीजिए। एंड आप लोग को शाउट आउट्स यहाँ पे मिल रहे होंगे। सो थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग माई वीडियो। एंड प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। एंड वी आर सो क्लोज टू 4K सब्सक्राइबर्स, तो प्लीज़ सब्सक्राइब। Bye bye.